दोस्तों, क्या आप लोग आवाज से इन पक्षी को पहचान पाओगे? अगर आप इनकी आवाज से पहचान लेते हैं तो आपका दिमाग 100% सही काम करता है। सबसे पहले इस आवाज को सुनो और गेस करो। जिसने इसे सही गेस किया वो लाइक करो। अब इसे गेस करो। नाइस, जिसने इसे भी गेस कर लिया वो चैनल को सब्सक्राइब करो। अब लास्ट और फाइनल आवाज को गेस करो। तो अब कमेंट करके बताओ यह कौन सा और किस किस का फेवरेट पक्षी है।